दोस्तों ये दोनों लड़का लड़की चाइनीज के बहुत ही बड़े कलाकार रहते हैं, लेकिन इनके पास अपने माँ का इलाज कराने के लिए 1 रुपया खोटी भी नहीं रहता है। और तभी इनके पास एक अमेरिका का बहुत ही बड़ा अमीर लड़का आकर इस लड़का लड़की से कहता है, अगर तुम दोनों में इतना ही टैलेंट हो तो मुझे एक सोने के जैसा दिखने वाला पेड़ को बनाकर दिखा दे बोलकर बोलता है। तभी इस लड़का लड़की ने उस अमीर लड़के को ऐसा चौंकाते हैं, उसे देखकर आप लोग भी चौंक जाओगे। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में इस वाला इमोजी को टाइप कर जाना। लास्ट में इस लड़का लड़की ने सोने के जैसा दिखने वाला पेड़ को बनाकर उस अमीर लड़का दिल को जीत लेते हैं और उससे कुछ पैसों को लेकर अपनी माँ की भी इलाज करा लेते हैं।